कलीम भाई, मैंने YouTube चैनल तो बना लिया, लेकिन अब समझ नहीं आ रही कि अपनी वीडियोस के लिए कॉपीराइट फ्री स्टॉक वीडियोस एंड पिक्चर्स कहां से लाऊं। अरे बंटी, आज मैं तुम्हें एक ऐसी वेबसाइट बताऊंगा जहां पर तुम्हें अपने YouTube के लिए कॉपीराइट फ्री म्यूजिक, पिक्स और वीडियोस, इवन के स्टॉक साउंड इफेक्ट्स भी मिल जाएंगे। और इन सब के लिए तुम्हें अलग अलग वेबसाइट पर जाने की भी जरूरत नहीं है, और यहाँ तक कि साइन अप करने की भी जरूरत नहीं है। अरे वाह कलीम भाई, जल्दी से वेबसाइट का नाम बता दें। वो तो मैं तुम्हें बता दूंगा, लेकिन पहले चैनल को सब्सक्राइब तो कर लो ताकि दोबारा ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियोस मिस ना हो जाएं। बंटी, वेबसाइट का नाम mixkit.co है। अब जल्दी से जाओ और अपने दोस्तों को भी बताओ।